रखी। मेरा नाम खालिद महमूद अख्तर है, मैं चकवाल से आया हूँ। 6 साल से मुझे ये प्रॉब्लम था। यूट्यूब पे पहले मैंने देखा आमिर साहब का, डॉक्टर आमिर शहजाद साहब का, और अल्लाह ताला की ज़ात ने इनके हाथ में शिफा रखी है। आज मैंने लास्ट सेशन कराया है, इसके बाद तकरीबन मुझे 99% आराम है। और अल्लाह ताला, और मैं सब दोस्तों को ये नसीहत करता हूँ कि जो भी इनके पास आए, एक दफ़ा इनको ज़रूर इनके पास बैठे, इनसे सजेशन ले। मुझे ये 6 साल से पुराना मसला था, हर वक्त कमर दर्द, बोरों का, और अभी तो मेरा C2 और C3 का भी प्रॉब्लम आ गया था। और अभी अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक है ये 2 दिन में। और इंशाअल्लाह ताला आप भी आएँ और देखें, और अल्लाह ताला सबको शफा दे। फ़ी अमानिल्लाह। थैंक यू।